और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर आवाज कम आ रही है, वॉल्यूम कम आ रहा है, किसी की कॉल आती तो आवाज नहीं आती, ऐसी मल्टीपल प्रॉब्लम्स अगर आप फेस कर रहे हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। आज की इस वीडियो में मैं आपकी इस प्रॉब्लम का कंप्लीट सॉल्यूशन देने वाला हूं, क्योंकि इस वीडियो के अंदर अगर आपकी आवाज कम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाता है, कैसे सही किया जाता है, वो आप सीखने वाले हो। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वहीं दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को एज ए सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो आइए देखते हैं आज की इस वीडियो को कि स्मार्टफोन में अगर आवाज नहीं आ रही है या आवाज कम आ रही है तो उसे कैसे फिक्स किया जाता है। तो आइए देखते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, आपको अगर हमारी वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटे को दबाएं, ऑल प्रेस करें हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मैं हूं मेघराज और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके स्मार्टफोन के अंदर आवाज़ कम आती है तो हम अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम को कैसे बढ़ाएं, वो आज की इस वीडियो में आप जानने वाले हो। तो दोस्तों आप हमारी ये वीडियो को कंप्लीटली ज़रूर देखिए कि हम अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम यानी आवाज़ को कैसे बढ़ाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं। इसके लिए सबसे पहले हमें अपने स्मार्टफोन के सेटिंग्स के अंदर जाना है। स्मार्टफोन का सेटिंग हमने ऑन कर लिया है। सेटिंग ऑन करने के बाद दोस्तों हमारे स्मार्टफोन के सेटिंग में मल्टीपल ऑप्शंस हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं, जिसमें एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है साउंड एंड वाइब्रेशन का। साउंड एंड वाइब्रेशन पर हमें क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर जैसे ही हम क्लिक करते हैं हमारे फ़ोन यहाँ साउंड एंड वाइब्रेशन ऑन हो जाता है। साउंड एंड वाइब्रेशन के अंदर एक ऑप्शन होता है सिस्टम साउंड का। सिस्टम साउंड वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना है। सिस्टम साउंड पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ ये नॉर्मल जो साउंड्स दे रखे हैं, अगर आपने ये ऑन नहीं कर रखे तो इनको ऑन कर लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ से बैक निकलना है और फिर वॉल्यूम पर जाना है। आपको अपने स्मार्टफोन की वॉल्यूम को चेक करना है, अगर कि ट्यून की जो वॉल्यूम है वो फुल वॉल्यूम, अगर ये ट्यून की सारी फुल वॉल्यूम नहीं है तो इन सभी वॉल्यूम्स को आप फुल वॉल्यूम कंप्लीट करें। इसके बाद ही आपके फ़ोन में वॉल्यूम यानी आवाज़ आएगी, अदरवाइज आपके फ़ोन में वॉल्यूम से रिलेटेड इश्यूज़ रहेंगे। सिस्टम वाइब्रेशन पर आपको जाना है। सिस्टम वाइब्रेशन भी आप यहाँ से इसको अगर लो हो रहा है तो सिस्टम वाइब्रेशन को आप फुल कर लें। फुल करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ से एक नीचे ऑप्शन आता है वाइब्रेशन, ये वाली अगर आपकी कम है तो उसको फुल कर लीजिए और सिस्टम जो साउंड क्वालिटी है उसको आपको नॉर्मल कर लेना है यहाँ पर, और नीचे आपको 30+ यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। ये करने के बाद दोस्तों आपका फ़ोन की जो नॉर्मल सेटिंग्स है वो फिलहाल के तौर पर कंप्लीट हो जाती है और हमारा फ़ोन यहाँ से कंप्लीट रेडी हो जाता है। अब आप अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करिए और फ़ोन के अंदर जो वॉल्यूम से रिलेटेड इश्यूज़ थे, वॉल्यूम डाउन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स थी, उन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपने स्मार्टफोन की जो वॉल्यूम है उसको इंक्रीज कर सकते हैं, स्मार्टफोन की वॉल्यूम को बढ़ा सकते हैं। आई होप दोस्तों अगर आपको इस वीडियो के जरिए नई नॉलेज मिली हो और कुछ नया सीखने को मिला हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ऐसी ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए, नॉलेजेबल वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। ये वीडियो देखने के लिए आप सभी दोस्तों का बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।